बच्चों के आदाब। जब खांसी हो तो अपना हाथ मुंह पर रखिए। प्यारे बच्चों, जब खांसी हो तो क्या करना चाहिए? अपना हाथ मुंह पर रखना चाहिए। शाबाश। टीचर, खांसी हो तो मुंह पर हाथ क्यों रखना चाहिए? ताकि खांसते हुए मुंह से निकलने वाले जरासीम और छींटे दूसरों पर ना जाएं। जब खांसी हो तो अपना हाथ मुंह पर रखिए। जब खांसी हो तो अपना हाथ मुंह पर रखिए।